Hello, my dear children. This is the video of class 5 Living English and lesson number 10. What is said on the golden ticket? It is question answers with full bag exercise and the second part of the video. Iske first part of the video mein maine aapko karwai hai iske explanation word to word. So agar aap iske explanation dekhna chahte hain to aap subscribe kar sakte hain channel ko aur playlist mein jaakar ke isko dekh sakte hain. Main iske description box mein bhi dal dungi ki iska link kya hai aapke word to word explanation ka. Aur ab hum karenge yahan par question answers. Question answers se pehle maine aapko di hai isme summary, kyunki summary jo hai bachcho ko required hoti hai aur ye summary maine iske second part of video mein bhi dal है. So let's begin. What is said on the golden ticket? एक golden ticket मिलने पर कितना excitement होता है वो इस chapter में दिया गया है. The very first A part is given there, fill in the blanks with the words from the story. आपको इसमें fill in the blanks को fill करना है chapter में से देख करके. So Charlie was happy. Charlie बहुत happy था because he had won the, क्योंकि उसने जीती थी. क्या जीती थी उसने? Golden ticket. Dash was the most excited person in the family. कौन था most excited person family में? Grandpa Joe. Mr. Bucket had seen, had been. Mr. Bucket जो थे वो थे कहाँ पर थे? Street में कहाँ पर थे वो? वो shoveling snow में थे. Dash read out the golden ticket. किन्होंने golden ticket को read किया था? Mr. Bucket ने. Witty. Willy Wonka invited the ticket holder to visit the factory own. यहाँ पर जो विली वोंका है, जो ओनर है फैक्ट्री के, जिन्होंने ये गोल्डन टिकेट्स पूरे वर्ल्ड में स्प्रेड की थी चॉकलेट्स के थ्रू, तो वो जो है उस फैक्ट्री के अंदर कब जो है उनको बुलाते हैं, तो ये बुलाते हैं उनको 1 फरवरी को. आप यहाँ पर ऑन 1 फरवरी भी डाल सकते हैं या फिर ओनली फरवरी भी डाल सकते हैं. द नेक्स्ट वन इज गिवन टू यू. यू हैव टू रीड द गिवन लाइन एंड गिव द आंसर ऑन द बेसिस ऑफ द लाइन. दैट The first line is you are having a little joke. मुझे लगता है कि शायद आपके साथ किसी ने मजाक किया है. Who said these words? ये words किसने कहे? Grandpa ने. Who is having a little joke? किसके साथ मजाक हुआ है? Charlie. क्योंकि इसने बोला ना कि तुम्हारे साथ तो शायद मजाक हुआ है, लेकिन वो किसके साथ कह रहे मजाक हुआ है? शायद Charlie के साथ मजाक हुआ बोल रही है यहाँ पर. Why does the speaker think it's a joke? अब ये जो speaker है grandpa, उसने ये क्यों बोला कि शायद तुम्हारे साथ मजाक हुआ है? Because his grandson got a golden ticket. क्योंकि उनको golden ticket मिली थी और golden ticket मिलना बहुत बड़ी जब वो luck की बात थी, और ये जो है पूरे वर्ल्ड में सिर्फ 5 लोगों को ही मिलनी थी और ये 5th golden ticket थी जो उनको मिली थी, जो की लास्ट वन थी. What's going on? Going on in here? क्या चल रहा है यहाँ पर? क्या हो रहा है यहाँ पर? Who is the speaker? किसने कही ये लाइन? Mr. Bucket is the speaker. Mr. Bucket ने यहाँ पे बोला कि क्या चल रहा है यहाँ पर? Why did the speaker ask this question? Speaker ने, means Mr. Bucket ने ऐसा क्यों पूछा? Because he didn't believe on it. क्योंकि उनको इस बात पे विश्वास नहीं हो रहा था that he got a golden ticket, कि उसको golden ticket मिली है. Where was the speaker before? स्पीकर कहाँ पे था इस क्वेश्चन को पूछने से पहले? तो वहां पर वो स्ट्रीट में था जहां पर कि शॉवलिंग स्नो थी, मतलब जहां पर बर्फ गिर रही थी वहां पर वो उस स्ट्रीट में था. द नेक्स्ट वन इज द टर्न ऑफ क्वेश्चन आंसर्स. व्हाई वाज देयर एब्सोल्यूट साइलेंस इन द रूम आफ्टर चार्ली मेड हिज अनाउंसमेंट. जैसे ही चार्ली ने अनाउंसमेंट की, जैसे ही चार्ली ने बोला, तो उनके बोलते ही एब्सोल्यूट साइलेंस, बिल्कुल चुप्पी आ गई, बिल्कुल चुप हो गया, बिल्कुल साइलेंस हो गया रूम में. क्यों, क्या हुआ था ऐसा? There was absolute silence in the room. यहाँ पर जो था वो absolute silence था in the room after Charlie made his announcement. देखो question की as it is line लिखी है पहले, there के बाद was लगाना है, उसके बाद as it is line आपको यहाँ से लिखनी है, फिर आपको बनाना है because. क्यों हुआ था silence? क्योंकि Mrs. Bucket जो थी and the 4 old grandparents जो थे वो shocked थे ये सुनकर के कि Charlie को जो वो 5th golden ticket मिल गई है. तो इसलिए यहाँ पर पूरे रूम में जो वो बिल्कुल सन्नाटा हो गया था, बिल्कुल चुप हो गए थे, बिल्कुल शांत हो गए थे. सेकेंड क्वेश्चन, हाउ डिड ग्रैंडपा जो रिएक्ट टू चार्लीज न्यूज. ग्रैंडपा जो थे, जो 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 उनका नेम है ग्रैंडपा जो, उनका क्या रिएक्शन था? उन्होंने कैसे रिएक्ट किया जब चार्ली से न्यूज सुनी कि उसने जो गोल्डन टिकट जीत लिया? उनका उनका क्या हाल था उस टाइम पे? ग्रैंडपा जो जंप्ड आउट ऑफ बेड इन हैप्पीनेस, वो इतना खुश हुए कि बेड पर उछल पड़े और या मीन्स उन्होंने जो गोल्डन टिकट जीत लिया तो वो बहुत जश्न मनाने लगे बेड पर ही खड़े होकर के. ही स्टार्टेड डूइंग अ विक्ट्री डांस, और वो यहाँ पर जो वो डांस भी करने लगे कि हम जीत गए, हम 5th ticket जो वो जीत गए. एंड शाउटेड, और उसने क्या कहा? 3 cheers फॉर चार्ली. चार्ली के लिए 3 cheers तो बनते ही है, हिप हिप हुर्रे. तो ये जो था वो उसका रिएक्शन था ग्रैंडपा का, क्योंकि उनको लगा कि उनके जो ग्रैंडसन है जो चार्ली, उन्होंने क्या जीत लिए? 5th ticket जीत लिए.
The next one, what did the golden ticket look like? Golden ticket कैसे दिखाई दे रही थी? What was special about it? इसके बारे में क्या special था? The golden ticket was very beautiful and special too. ये बहुत सुंदर भी थी और बहुत special भी थी. It seemed as if it was made out of a sheet of pure gold. ये बिल्कुल ऐसे pure yellow color की थी जैसे कि मान लो gold हो. That was hammered almost to the thickness of paper. ऐसा लग रहा था कि जैसे उसको hammer से मतलब जैसे उसको tools के साथ ऐसे flat कर दिया गया था जैसे कि उसको paper की form में change कर दिया हो. मतलब ये जो paper था, ये जो golden ticket थे, वो ऐसे लग रही थी कि जैसे ये gold के paper से बनी हुई हो. The next question, fourth, what did Willy Wonka promise the ticket holder in the golden ticket? जो विली वोंका है, जो ओनर है इस फैक्ट्री के, जिन्होंने कि ये पांच गोल्डन टिकट निकाली थी, उन्होंने प्रॉमिस किया. व्हाट डिड विली वोंका प्रॉमिस? उन्होंने क्या प्रॉमिस किया था टिकट होल्डर को, मतलब जिसको भी गोल्डन टिकट मिली, उन्होंने उनसे क्या प्रॉमिस किया था? इन द गोल्डन टिकट विली वोंका प्रॉमिस्ड, इस विली वोंका ने क्या प्रॉमिस किया था टिकट होल्डर को? दैट, अब देखो ये सारी क्वेश्चन की लाइन एज इट इज, आपने क्वेश्चन की लाइन को एज इट इज लिखना है, उसके बाद लगाओ दैट की. क्या प्रॉमिस क्या था? ही वुड गिव देम, कि ये जो विली वोंका है ना, वो उनको देंगे पर्सनल टूर ऑफ द फैक्ट्री, कि पर्सनली वो उनकी फैक्ट्री में आ सकते हैं. टू शो देम एवरीथिंग, और वो यहाँ पर उनको सब कुछ दिखाएंगे. देयर वाज टू सी दैट, जो भी कुछ वहां पर है, जैसे बनता है, क्या कैसे फैक्ट्री चलते, सब कुछ उनको यहाँ पर एक टूर करवाएंगे. एंड आफ्टरवर्ड्स दे वुड बी एस्कॉर्टेड, और उसके बाद जब वो अपने घर के लिए जाएंगे, घर पे जब वो जाएंगे वापिस, तो उनको क्या दिया जाएगा? Procession of large trucks loaded with delicious eatables to last for many years. मतलब उनको इतने खाने पीने की चीजें दी जाएंगी जो कि बहुत ज्यादा delicious होंगे और कई सालों तक जो है वो उनको वो use में लाते रहेंगे. और वो मतलब ट्रक्स लोडेड, मतलब ट्रक को लोड कर देंगे खाने पीने की चीजों से, क्यों कई सालों तक उनके लिए इनफ होगा. तो ये शर्त थी जिसको भी गोल्डन टिकट मिलने वाली थी. तो ये प्रॉमिस किया था विली वोंका ने, ये जो ओनर है उस फैक्ट्री के, कि जिनको भी हमारी पांच गोल्डन टिकट मिलेंगी, हम उनको पूरी लाइफ टाइम के लिए ईटेबल थिंग्स और ऐसे ऐसे चीजें जो कि उनके घर में यूज होते, वो सारी ट्रक में लोड करके देंगे. और जब वो फिनिश हो जाएंगी, फिर से वो उनको लेने के लिए वापस आ सकते हैं, बशर्ते वो गोल्डन टिकट उनके पास होनी चाहिए. Apart from the visit of the factory, what else would the ticket holder get for the rest of her or his life? Apart from the visit, मतलब फैक्ट्री में तो विजिट करवाएंगे करवाएंगे, उसके साथ टिकट होल्डर जो है, जिनको गोल्डन टिकट मिली ना, उनको जो वो और क्या दिया जाएगा उनकी लाइफ में, क्या दिया जाएगा? द टिकट होल्डर वुड गेट अ सप्लाई ऑफ टेस्टी टेबल थ्रू आउट द रेस्ट ऑफ हर और हिज लाइफ. मतलब वही बात जो मैंने यहाँ पर बोली है कि टिकट होल्डर जिसको भी गोल्डन टिकट मिली होगी, उसको वो क्या करेंगे? वो सप्लाई करेंगे सारे टेस्टी टेबल थिंग्स पूरी लाइफ के लिए. अगर वो एक बार ट्रक में लोड करके ले जाते, कई साल तक वो इनफ होते हैं, जो कई साल के बाद फिनिश हो जाएंगे, फिर से वो उनको लेने आ सकते हैं गोल्डन टिकट को दिखा करके. मैं सब पूरी लाइफ के लिए उन्होंने कहा कि हम तुम्हें सारी टेबल थिंग्स दे देंगे, पूरी लाइफ तक तुम इनको एंजॉय करोगे. तो बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी थी कि पूरी लाइफ के लिए टेबल थिंग्स उनको मिलने वाली थी. नेक्स्ट इज डी डिस्कस इन द क्लास. अब देखो, इमेजिन कीजिए कि आपने गोल्डन टिकट को जीता है. हाउ वुड यू रिएक्ट? आपका क्या रिएक्शन होगा? आपको यहाँ पर लिखना है. Who would you take along? और तुम अपने साथ Willy Wonka factory में किसको लेके जाओगे? So I will feel, मैं बहुत, I will feel the cloud nine, above the cloud nine, मतलब अपने आप को सबसे ऊपर, इस धरती पर सबसे ऊपर मैं अपने आप को मानने लगूंगी. If I won the golden ticket, अगर मैं golden ticket जीत गई, I would take my friend. अब आप यहाँ पर कोई भी लिख सकते हैं कि मैं अपने फ्रेंड को लेके जाऊंगी, मैं अपने फादर को लेके जाऊंगी, मैं अपनी मदर को लेके जाऊंगी, सिस्टर को लेके जाऊंगी विली वोंका फैक्ट्री में, बिकॉज उन्होंने आपसे पूछा है कि आप कैसे रिएक्ट करती हैं और आप क्या करेंगे अगर आपको गोल्डन टिकट मिलती है. तो ये क्वेश्चन का आंसर बिल्कुल आप पे डिपेंड करते हैं कि क्या आप चाहते हैं और क्या आप करना चाहते हैं. नेक्स्ट इज फ्रॉम वट यू हैव रीड इन दिस स्टोरी. From what you have read in the story, what kind of a person, मतलब किस टाइप के पर्सन है विली वोंका यहाँ पर? आपको क्या लगता है कि जो फैक्ट्री के ओनर विली वोंका किस टाइप के पर्सन है? तो बहुत ही एक्स्ट्राऑर्डिनरी पर्सन है, क्योंकि पूरी लाइफ के लोगों को खाने की चीजें देने के लिए रेडी है. He is the hero of the story. वो तो सच में हीरो है. He is an incredibly intelligent. वो बहुत ज्यादा incredible, मतलब बहुत ज्यादा fantastic person है, बहुत intelligent person है, very sharp है और full of life, मतलब बहुत जिंदा दिल person है यहाँ पर, जो कि ऐसे ऐसे promise करते हैं कि पूरी life के लिए जो वो क्या करेंगे, उनको खाने के लिए eatable things देंगे उन लोगों को जिनको की golden ticket मिलेंगी 5 all over the world. पूरी दुनिया में उन्होंने अपनी जो chocolate थी वो ऐसे spread की कि जिनको भी 5 tickets मिलेंगी उनको पूरी life के लिए eatable things देंगे.
नेक्स्ट इज द फिल इन द ब्लैंक विद द करेक्ट साउंड. अब आपको यहाँ पर ना कुछ चीजें गिरने की, खटखटाने की, ठीक है, ऐसी कुछ चीजें हैं जिनके यहाँ पर ये साउंड दे रखी है. तो किस चीज के गिरने से या टकराने से कौन से साउंड आते हैं, वो साउंड आपको सिलेक्ट करके इस बॉक्स में से इनके सामने लिखना है, ठीक है. तो ये मैंने आपके यहाँ पर लिख दिया कि किसको किसकी चीज से क्या स्पून फेल. जब फर्श पर स्पून गिरता है तो कैसी साउंड आती है, ठीक है. वी डैश ऑन द सम बिस्किट व्हाइल वेटिंग फॉर द ट्रेन. जब हम ट्रेन का वेट कर रहे थे तो हमने कुछ बिस्किट खाए, तो उसकी साउंड कैसे आती है, ठीक है. फिर जो पैरेट्स हैं, एज द टाइगर केम इन टू व्यू, जब जैसे टाइगर को देखता तो पैरेट कैसी जो है आवाज निकालनी शुरू करता है. देर वॉज अ लाउड डैश ऑन द डोर. डोर पर जोर जोर से जम खटखटाते, इसको बोलते हैं नोकिंग, बोलते हैं नोक करना, ठीक है. तो बॉय डाइव्ड इनटू द पॉन्ड, मतलब जो बच्चा था वो पॉन्ड में, तालाब में डूब गया. उसने डुबकी लगाई किसके साथ, स्प्लैश के साथ. मतलब एकदम से साउंड किस चीज की आती है, स्प्लैश की साउंड आती है. और नेक्स्ट जैसे वुडन चेयर जो है वो गिर जाते हैं फर्श पर, तो उसकी साउंड कैसे आती है, क्लैटर के साउंड आते हैं. तो ये सारी साउंड्स हैं जो ये सारी चीजें होती हैं, तो कैसे साउंड निकलती है वो आपको एक वर्ड सेलेक्ट करना है अकॉर्डिंग टू द सेंटेंस और सिचुएशन. सरीरा आई गेस रिटन देयर इज डैश द बटरफ्लाइज. बटरफ्लाइज को क्या करिए, एडमायरिंग करिए, ठीक है, एडमायरिंग है. और फिर जो उसके पेरेंट्स है, सैरिया के पेरेंट्स जो है वो आर डैश इन द पार्क. पार्क में क्या कर रहे हैं, उसके पेरेंट्स जॉगिंग कर रहे हैं, ठीक है. रिटा एंड हर फ्रेंड्स आर, रिटा उसके फ्रेंड्स क्या कर रहे हैं यहाँ पर, पैडलिंग कर रहे हैं बोट में. बोट जैसे आप करते हैं ना, पैडल चलाते हैं उसके बोट के अंदर, तो वो पैडलिंग होती है. रीना इज, रीना जो वो क्या है, डैश द डक्स इन द पॉन्ड. रीना क्या कर रही है, फीडिंग करवा रही है, मतलब उनको खाना डाल रही है डक्स को पॉन्ड के अंदर, तालाब के अंदर. और जो सिराज है वो क्या है, इज डैश इज डॉग, वो डॉग्स को क्या करवा रहा है, रनिंग करवा रहा है, ठीक है. डॉग्स को क्या करवा रहा है, रनिंग करवा रहा है. सिराज इज रनिंग हिज डॉग, उसके डॉग को रनिंग करवा रहा है, या फिर वॉकिंग भी करवा सकते हैं कि सिराज इज वॉकिंग हिज डॉग, उसके डॉग को वॉकिंग करवा रहा है, ठीक है, वॉक पे लेके गया. वॉकिंग भी आ सकता है यहाँ पर, ठीक है. जॉन एंड पिंकी आर रनिंग ऑन द पाथ, पाथ के ऊपर वो रन कर रहे, दौड़ रहे. तो आप फिफ्थ में यहाँ पर वॉकिंग भी लगा सकते हैं, क्योंकि डॉग जो है ना उसको वॉकिंग पे लेके जाते हैं. तो यहाँ पर आप फिफ्थ में वॉकिंग लगा लेना, सिराज इज वॉकिंग हिज डॉग, वो अपने डॉग के साथ जो वॉकिंग कर रहा है, ठीक है, चल रहा है उसके साथ. द नेक्स्ट वन इज देयर, आपको जो यहाँ पर इस स्टोरी में जैसे ना कुछ एलिट्रेशन वर्ड कहते हैं जिसका फर्स्ट अल्फाबेट सेम होता है, जैसे चार्ली में सी, चॉकलेट में सी, तो ये सी से क्या हो गया, यहाँ पर एलिट्रेशन हो गया. विली वॉन का डब्ल्यू डब्ल्यू, तो ये भी सेम है, तो ये भी आपका एलिट्रेशन हो गया. मार्वेलस मेजेस्टिक, तो ये क्या हो गया आपका एम और एम, ये भी आपका क्या हो गया, एलिट्रेशन. तो ऐसे कुछ वर्ड्स जो आपको यहाँ पर निकाल. बैड बैलेंसिंग बाउल्स, तो यहाँ पर क्या है, बी बी और बी तीनों में सेम है, तो ये तीनों वर्ड्स आपके क्या होंगे, यहाँ पर एलिट्रेशन होंगे, ठीक है. नेक्स्ट लाइन में जो आपका ब्रिज ब्लू, ये दोनों आपके होंगे, ब्रिज और ब्लू को अंडरलाइन कर लेना. यहाँ पर फॉर्म और फ्यू, एफ और एफ इसमें सेम है, एफ अल्फाबेट, तो ये आपका रहेगा एलिट्रेशन. परी पुट हर पेन, सो परी पुट पेन पेपर, पेन पेपर, ठीक है. तो यहाँ नेक्स्ट जो है वो समीथा सेट, सो यहाँ पर एस एस है, तो यहाँ पर एस एस इन दोनों को अंडरलाइन कर सकते हैं. सेंटर ऑफ द सर्कल, सेंटर और सर्कल को भी आप यहाँ पर अंडरलाइन कर सकते हैं, क्योंकि इससे एलिट्रेशन बनता है. द ट्रैवलर वॉक्ड ऑन फीलिंग वीक एंड वीबरी, सो वी ये भी डब्ल्यू और ये भी डब्ल्यू से, तो आप यहाँ पर, और वॉक्ड वीक एंड वीबरी, तो यहाँ पर डब्ल्यू डब्ल्यू डब्ल्यू, तो यहाँ पर तीनों वर्ड्स को आप अंडरलाइन कर सकते हैं. नेक्स्ट फोर फ्रेंड्स, फोर एफ, फ्रेंड्स एफ, फिनिश्ड एफ, फिस्ट एफ, तो इन चारों वर्ड्स को आप यहाँ पर अंडरलाइन करेंगे. फोर फ्रेंड्स फिनिश्ड फिस्ट, इनको आप यहाँ पर अंडरलाइन कर सकते हैं. द नेक्स्ट वन कि आपको यहाँ पर आई ई या फिर ई आई को फील करना है यहाँ पे, ठीक है. जैसे पहले मान लो बिलीव है, तो इसमें कौन सा आएगा, दो दे रखे हैं, इसमें आई ई आएगा, ई आई आएगा, ठीक है. तो वो आप यहाँ पर डाल के न्यू वर्ड्स बना सकते हैं. तो यहाँ पर मैंने आपका लिख दिया कि किसमें कौन से स्पेलिंग आएंगे, इस किसमें आई ई आएगा, किसमें ई आई आएगा, ठीक है. तो आप यहाँ से स्पेलिंग को देख सकते हैं. द नेक्स्ट वन आपका है कि आपको स्टॉप लगाना है, फुल स्टॉप लगाना है, या आपका पंक्चुएशन पार्ट है. तो देखो, वैन में डब्ल्यू कैपिटल आएगा, कोकी में के कैपिटल आएगा, ठीक है. वॉज 12, शी एंड हर मदर वेंट टू स्पेंड अ पार्ट ऑफ द ईयर विद कोकीज, में फिर से के कैपिटल आएगा. मेटरनल ग्रैंड मदर में जी कैपिटल लगा दीजिए. हु लिव्ड इन अ लॉनली ओल्ड हाउस नियर द रिवर बेड, ओके, रिवर बेड. अब बेड के बाद फुल स्टॉप लगा दीजिए. हर में एच कैपिटल. हर मदर वॉज बिजी ऑल द डे कुकिंग एंड वॉशिंग क्लॉथ्स, ओके, ये ऑलरेडी लगा हुआ है. नेक्स्ट, व्हाइल हर ग्रैंड मदर वुड सिट इन द सन
recounting stories from her own childhood. तो यहाँ पर फिर से फर्स्ट स्टॉप आ जाएगा. ग्रैंडमदर में फिर से आप जी कैपिटल लगा सकते हैं. कोकी में फिर से यहाँ पर के कैपिटल आएगा. कोकी वुड स्पेंड द मॉर्निंग्स हेल्पिंग हर मदर एंड द आफ्टरनून टॉकिंग टू हर ग्रैंडमदर बट टूवर्ड्स इवनिंग द ओल्ड लेडी वुड गो इनडोर्स एंड देन कोकी में फिर से के कैपिटल would be on her own in the big garden full stop आ जाएगा. तो इस तरह से आपको punctuations का इसमें use करना है कहाँ पे क्या आएगा. Next word, conjunctions सबको पता है. conjunctions कैसे आते हैं, जैसे because को जोड़ करके two sentences को one बना दिया जाता है. ऐसे the family was surprised when Charlie shared the exciting news. तो when को add करके इसमें फिर से आपने क्या है new sentence बनाया. तो ऐसे ही आपको यहाँ पर new sentences बनाने कि किस में किस word को add करेंगे. जैसे Meera and Ron, इसमें आपने and को add करेंगे, इससे आपका new sentence बनेगा. Meera loves strawberry ice cream, but the shop doesn't have any. लेकिन shop में तो कोई भी नहीं थी. फिर से आता है रॉन चूजेस मैंगो आइसक्रीम बिकॉज ही लव्स मैंगोज मोर देन एनीथिंग एल्स. तो यहाँ पर बिकॉज आ जाएगा. कलाम कैन नॉट डिसाइड वेदर ही वांट्स चॉकलेट, उसको चॉकलेट चाहिए या वनीला आइसक्रीम चाहिए. तो यहाँ पर और आ जाएगा. ही आस्क द शॉपकीपर वेदर ही कैन गेट अ टेस्ट ऑफ बोथ बिफोर ही मेक्स अप हिज माइंड. मतलब उसका माइंड सेट नहीं है लेकिन वो टेस्ट करना चाहता है दोनों को ताकि वो एक सिलेक्ट कर सके. और लास्ट में आएगा Meera एंड कलाम finally chose ice chocolate ice cream so everyone is happy. तो इसलिए हर कोई जो happy था. तो इनमें से कोई ना कोई select करके आपको यहाँ पे लिखना है. and it was the solution of the chapter. thank you so much for watching the video.